Yes, a very good morning to all of you. So, seventh chapter is going on. Yesterday, we have finished up to question number sixth. Look at your books and tell me, right? Up to sixth question, we have finished. And today, we will start with question number seven. Seventh, kya? Kisne cut karwaya? Nahi. Maine bola tha, sixth ka area wala part cut karo. सेवन तो करना ही है. सेवन एरिया वाला पार्ट कट हुआ है पेपर में. क्वेश्चन नंबर सेवन सी. एबीसी आर गिवन टू बी द वर्टिसेस ऑफ अ ट्रायंगल. एबीसी ए दिस इज 4 2, बी 6 5 1 5 सॉरी, एंड सी 6 5, B 6 5, C 1 4. These are given to be the vertices of the triangle ABC. But he says the median from A meets BC at D. Median is drawn from A, which is meeting BC at the point D. Here AD is median, which is meeting the line segment BC at the point D. Find the coordinates of D. First part of the question is, we have to find the coordinates of the point D. You know the definition of median. What is the property of median? Median, where it falls, the side on which it falls, it divides that side into two equal parts. That means it meets the side on which it falls at the midpoint. Median, this median AD, it is falling on the side BC, meeting BC at the point D. D must be midpoint of BC. This is the property of median. Median ki kya definition hoti hai? Starting from the vertex, falling on the opposite side and meeting the opposite side at the kya? Midpoint. At the midpoint. तीन चीजों से मीडियन बनती है. इट स्टार्ट्स फ्रॉम द वर्टेक्स, फॉल्स ऑन द ऑपोजिट साइड एंड मीट द ऑपोजिट साइड एट इट्स मिड पॉइंट. तो ये ए से निकली, वर्टेक्स से निकली, इट फॉल्स ऑन द ऑपोजिट साइड. ऑपोजिट साइड कौन सी है? बीसी. इट फॉल्स ऑन बीसी. इट इज मीटिंग बीसी एट द पॉइंट डी एंड हियर डी मस्ट बी द मिड पॉइंट ऑफ बीसी. राइट, तो हमें डी के कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने हैं. सो यू राइट एज AD is median, therefore D is midpoint of BC. इतना लिखना ही सफिशियंट है क्योंकि AD मीडियन है, इसलिए जो D है वो BC का मिडपॉइंट होगा. मीडियन जाके मिडपॉइंट पे मीट करेगा. राइट, सो D इज मिडपॉइंट ऑफ BC. कोऑर्डिनेट्स ऑफ B आर 6 5 एंड कोऑर्डिनेट्स ऑफ C आर 1 4. And D is midpoint of BC. So let us apply the formula of the midpoint to find the coordinates of D. What is the formula for the midpoint? X coordinate added to X coordinate divided by 2. Y coordinate added to Y coordinate divided by 2. So D comes out to be 7/2, 9/2. D comes out to be 7/2, 9/2. So first part has been done in which we have find out the coordinates of the point D by using the midpoint formula. Midpoint formula ko use karte hue, you have find out the coordinates of point D. Chaliye, next, second part. Second part of the question is, find the coordinates of P on AD such that AP ratio PD is 2:1. See what he says. He says there is a point P on AD. AD पे एक point P है. किस condition के साथ? Such that AP ratio PD it is equal to 2:1. AP ratio PD is equal to 2:1. If it is given that AP ratio PD is 2:1, मैं लाइन को जरा यहाँ पे बनाना चाहूंगी ताकि आपको ज्यादा समझ आए.
दिस इज ए 4 2 एंड दिस इज डी. डी के कोऑर्डिनेट्स अभी अभी हमने निकाले कितने, 7/2, 9/2. देयर कम्स ए पॉइंट पी सच दैट ए पी रेशियो पी डी इज 2:1. बाय हैविंग दिस इन माइंड दैट ए पी रेशियो पी डी इज 2:1, व्हाट यू विल से, P divides AD in the ratio 2:1. So P ने AD को 2:1 की रेशियो में डिवाइड किया. AP ratio PD 2:1 का मीनिंग क्या है, दैट P divides AD into 2:1. So whenever we want to find the coordinates of P, whenever ratio is given and the coordinates of a certain point are to be find out, which formula we will use, section formula. So coordinates of P, you will be having it like P ke coordinates, ratio ka first component multiply with the opposite x coordinate, 7/2, 2 into 7/2, plus ratio ka second coordinate component multiply with the opposite x coordinate, that means 1 into 4, and in the denominator 2 components of the ratio added, this becomes the x coordinate of P. Similarly, ratio's first coordinate component multiply with the y coordinate of the point, opposite point, that means 2 into 9/2, plus ratio's second component multiply the opposite point's y coordinate, that means 2, and in the denominator components of the ratio added. Yahan pe likh do using section formula, right? So P comes out to be 2 2 get cancelled, 7 plus 4 over 3, 2 2 get cancelled, 9 plus 2 over 3, 11/3, 11/3. So coordinates of P, they are coming out to be 11/3, 11/3. Median divides AD in the ratio 2:1. Whenever ratio is given, we are eligible of using section formula, that I am using, getting the coordinates of P to be 11/3, 11/3. Then third part, coordinates of point Q and R on BE and CF respectively, such that BQ ratio QE is 2:1 and CR ratio RF is 2:1. अब कहता कि एक लाइन BE है, जो कि अगेन मीडियन है, BE मीडियन है, किस साइड पे फॉल कर रही है, AC पे, एंड अनदर मीडियन इज CF, विच इज फॉलिंग ऑन विच साइड, AB, CF फॉलिंग ऑन AB. अब हम इसकी अलग अलग फिगर कंसीडर करके इसको करेंगे, दैट विल बी इजी. सबसे पहले हम कंसीडर करते हैं मीडियन BE. This is BE. And what he says in the question, BE divides, there is a point Q which divides BE such that BQ ratio QE, this is equal to 2:1. That means this point Q is the division of the point of division of the median BE, such that it divides it in the ratio 2:1. एक तरह से यही बी है, और मैंने यहाँ पे इसलिए इसको इसलिए नहीं लिया क्योंकि क्यू पी के साथ कंसाइड कर रहा है, उसके लिए मैं आपको बाद में एक रिजल्ट बताऊंगी. आई एम टेकिंग इट सेपरेटली, आई टेक बीई सेपरेटली. बीच में एक पॉइंट क्यू आया, जैसे कि एडी पे पी आया था, क्यू पॉइंट हैज डिवाइडेड बीई इन रेशियो 2:1, एंड वी वॉन्ट टू फाइंड द कॉर्डिनेट्स ऑफ क्यू. सो इफ यू वॉन्ट टू फाइंड द कॉर्डिनेट्स ऑफ क्यू यूजिंग सेक्शन फॉर्मूला, यू शुड हैव कॉर्डिनेट्स ऑफ बी एंड कॉर्डिनेट्स ऑफ ई विद यू. What about B? It is given to be 6, 5. Can you tell me how to calculate the coordinates of E? E ke coordinates. Ek minute, maine rub kar diya sara. Batana zara. How to find E? Ek aur aaye hain. Median kabhi 90 degree pe touch karti hai line ko? Wo to altitude ho gaya. बी रेशो क्यों लगानी, 1:1 का मतलब मिड पॉइंट,
बेटे इस चीज को याद रखो, वेयर एवर मीडियंस मीट द लाइन ऑन विच इट फॉल्स, दैट पॉइंट इज गोइंग टू बी द मिड पॉइंट ऑफ द लाइन. मीडियन की डेफिनेशन भूल जाती है आपको. स्टार्टिंग फ्रॉम द वर्टेक्स, फॉलिंग ऑन द ऑपोजिट साइड एंड मीटिंग द ऑपोजिट साइड एट इट्स मिड पॉइंट. तो व्हाट इट मींस, इसका मतलब क्या हुआ? सुनने में कितना अच्छा लगता है ना, बताने में उतना ही बुरा लगता है. ई इज मिड पॉइंट ऑफ ए सी. सो लिखो एस बी ई इज मीडियन. मुझे ई के कोऑर्डिनेट्स चाहिए, देयरफॉर ई इज मिड पॉइंट ऑफ ए सी. पता नहीं आपने रट्टे लगा के डेफिनेशंस की हुई है. तीन चीजें हैं, घर से निकले, स्कूल पहुंचे, और स्कूल में आके कौन सी क्लास में बैठे, 10th बी में. वैसे इसका हाल है. स्टार्टिंग फ्रॉम द वर्टेक्स, फॉल्स ऑन द ऑपोजिट साइड एंड मीटिंग इट एट द मिड पॉइंट. सो ई इज मिड पॉइंट ऑफ ए सी. सो लेट अस फाइंड ई ए सी का मिड पॉइंट. ए के कोऑर्डिनेट्स हैं हमारे पास 4, 2 एंड सी के कोऑर्डिनेट्स हैं 1, 4. लगाएं जरा इस पे मीडियन का फॉर्मूला. ई एक्स कोऑर्डिनेट्स का एडिशन डिवाइडेड बाय 2 एंड देन वाई कोऑर्डिनेट्स का एडिशन डिवाइडेड बाय 2. दिस कम्स आउट टू बी 5/2, 6/2. सो दिस इज 5/2, 3. वी आर गेटिंग ई 5/2, 3. E comes out to be 5/2, 3. So let us proceed to find the coordinates of Q. We are having B as 6, 5. We are having E as, right now we have calculated 5/2, 3. There is a point Q which is dividing BE such that BQ ratio QE, this is equal to 2:1. That means Q is the point of division of BE. It divides BE in the ratio 2:1. So you want to find Q. With which formula you will find Q? Section formula. So let us apply section formula. Q. First component with the X coordinate of the opposite point. That means 2 × 5/2. Plus second component X coordinate 1 × 6 over 2 + 1. Comma, first component with the second point of the ratio, that is 2 × 3, plus second component with the second point of the opposite, 1 × 5/2 + 1. So this comes out to be 2, 2 get cancelled, 5 + 6, 11/3, and this is also 11/3. हाँ, अभी मैंने end में इसको conclude करेंगे. अभी आप note. अभी तो हमारा सी एफ भी रहता है. ओके, पी भी हमारा यही आया था. लेट मी नोट इट हियर सो दैट आई कैन कंक्लूड आफ्टरवर्ड्स. नाउ कम्स अ थर्ड मीडियन. तीन मीडियंस होती हैं ट्रायंगल की, बिकॉज तीन वर्टिसेस हैं. मीडियन हैज टू वॉक फ्रॉम स्टार्ट फ्रॉम द वर्टेक्स, थ्री वर्टिसेस, सो थ्री मीडियंस आर देयर. द थर्ड मीडियन इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम द पॉइंट सी. दिस इज सी एफ. मीडियन इज सी एफ. CK coordinate 1, 4. There is a point I think now R such that CR ratio RF, this is equal to 2:1. What it means? There is a point R on CF. R is a point on CF which is dividing CF in which ratio? 2:1. So yahan pe hua 2:1. I want to find the coordinates of R. So I should have the coordinates of these two. C's coordinate is with me. Now that you come to know that you walk from your homes, comes in Swami Sandas and sitting in 10th B. Similarly, it starts from C, falls on the opposite side, and where it meets the opposite side, that point is going to be the midpoint of the opposite side. So F jo hai, wo AB ka midpoint hai. So write down AB as
CF is median. Therefore, F is midpoint of AB. Let me write the coordinates of AB. A is 4, 2 and B is 6, 5. Midpoint ka formula lagega aap. So, F is midpoint means addition of X coordinate divided by 2 and addition of Y coordinates divided by 2. So, it comes out to be 5, 7 by 2. After cutting, we will be having 5, 7 by 2. Now, F is with you, 5, 7 by 2. Now, you are going to find R. Ratio is 2, 1. Ratio is 2, 1. So, again, I am going to find R by using section formula. So, 2 R is 2 into 5 plus 1 into 1 divided by 2 plus 1. First component of ratio multiply with the opposite x coordinate plus second component of the ratio multiply with the opposite x coordinates divided by addition of the components of the ratio. Right? Y coordinate, first component of the ratio multiply with the opposite y coordinate, that means 7 by 2 plus second component multiply with the opposite y coordinate, 1 into 4 divided by 2 plus 1. So R becomes calculations 11 by 3 and this is 11 by 3. Teen medians jis point pe meet kari. तीन मीडियंस, एक मीडियन, दूसरी, तीसरी, तीनों का जो पॉइंट ऑफ डिवीजन है मीडियन का, जो पॉइंट मीडियन को डिवाइड करता है 2:1 रेशियो में, तीनों का पॉइंट का आंसर क्या आया? सेम आया. एडी मीडियन को 2:1 में डिवाइड करने वाला पी था, उसके कोऑर्डिनेट्स 11 बाय 3. बीई मीडियन को 2:1 की रेशियो में डिवाइड करने वाला क्यू था, सेम कोऑर्डिनेट्स. एंड सी एफ मीडियन को 2:1 की रेशियो में डिवाइड करने वाला आर था, विच इज ऑल्सो हैविंग द सेम कोऑर्डिनेट्स 11 बाय 3. अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, व्हाट डू यू ऑब्जर्व. जो मैं बोल रही हूँ वही सभी ऑब्जर्व कर रहे हैं कि किसी को कोई डिफरेंट ऑब्जर्वेशन है, बता दो जरा. सबकी सेम ही ऑब्जर्वेशन है कि ये जो पॉइंट्स आए हैं दे आर कमिंग आउट टू बी सेम. सो व्हाट वी विल ऑब्जर्व, वी विल राइट. We observe that the coordinates of the point, which divides three of the medians in 2:1 is same, yeah, are same. That is point of intersection of median. आप लिखो, this point is called point of intersection of medians and known as अब जो मैं वर्ड लिखने जा रही हूं दैट इज डिफाइनिंग ऑल दिस, नोन एज सेंट्रॉइड. सो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ सेंट्रॉइड, 1-1 मार्क के क्वेश्चन के लिए तैयार हो. सेंट्रॉइड इज द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द मीडियंस ऑफ द ट्राइंगल. जहां पे ट्राइंगल की मीडियंस मीट करती हैं उसको हम बोलते हैं सेंट्रॉइड ऑफ द ट्राइंगल.
what we observe, this point is same, coordinates of the point is same, this is the point of intersection. जब coordinate same हो गए, same point पे तीनों meet करेंगी, तो ये बन गया medians का point of intersection. And geometrically it is better known as centroid. So if you, in the exam the question is like this, which of the following is known as point of intersection of the median? Centroid, orthocenter, incenter, circumcenter. Centroid. ठीक है, एक मैं और चीज बता देती हूँ. ये तो मीडियन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हुआ ना, थोड़ी सी आपकी नॉलेज के लिए. अगर हम ऑल्टीट्यूड्स लें, जैसे कि कार्तिक कह रहा था कि यहाँ पे 90 डिग्री, 90 डिग्री तब बनता है जब ऊपर से आने वाली चीज क्या हो, ऑल्टीट्यूड परपेंडिकुलर हो. अगर मीडियन हो फिर नहीं बनता. ठीक है, अगर हम ऑल्टीट्यूड्स लें, अगर ये तीनों ऑल्टीट्यूड्स हो, तब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को सेंट्रोइड नहीं बोलेंगे, तब इसको बोलते हैं ऑर्थोसेंटर. ऑर्थोसेंटर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द ऑल्टीट्यूड्स, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द ऑल्टीट्यूड इज नोन एज ऑर्थोसेंटर, एंड पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द मीडियन इज नोन एज सेंट्रोइड. दिस इज अ डिफरेंस. ठीक है, ऑल्टीट्यूड्स इसमें ना, ऑल्टीट्यूड आपको कोई बोले कि प्रप्रीत आपकी हाइट मेजर करनी है तो ऐसे खड़े होंगे आप? नहीं ना, वी ऑलवेज स्टैंड विद 90 डिग्री एंगल. सो व्हेनेवर वी आर टॉकिंग अबाउट हाइट ऑल्टीट्यूड, 90 डिग्री एंगल इज मेड. बट अगर आप ऐसे टिल्ट होके खड़े होते हो, इसका मतलब आप क्या हो? मीडियन हो. मीडियन कभी 90 पे नहीं टच करता ऑपोजिट साइड को, मिड पॉइंट पे करता है. ऑल्टीट्यूड हमेशा 90 पे. ऑल्टीट्यूड्स का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन नोन एज ऑर्थोसेंटर, एंड मीडियन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन नोन एज सेंट्रोइड. ठीक है, ये चीजें याद रखो वन वन मार्क के लिए. चलिए, सो दिस इज ऑल अबाउट क्वेश्चन नंबर 7. अच्छा, फिफ्थ पार्ट इज लेफ्ट, लेट अस डू फिफ्थ पार्ट एज वेल. फिफ्थ पार्ट का मैं हिंट दूंगी, आप खुद करोगे, मैं बता देती हूँ. सेम है, फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द सेंट्रोइड ऑफ द ट्राइंगल. सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट्स, पता है किसी को सेंट्रोइड क्या होता है? पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ ऑल द मीडियंस, सारी मीडियंस का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. ये आपने सारी मीडियंस के थ्रू मुझे डेफिनेशन बताई. अगर मैं एक मीडियन के थ्रू आपसे पूछूं, एक मीडियन से सेंट्रोइड को डिफाइन करो. बिल्कुल ठीक, सेंट्रोइड इज ए पॉइंट विच डिवाइड्स द मीडियन इनटू रेशियो 2:1. टू टुवर्ड्स द साइड ऑफ ओरिजिन ऑफ द मीडियन, टू हमेशा इधर लेना है जहां से मीडियन निकल रही है, वन दूसरी साइड पे. सो सेंट्रोइड की डेफिनेशन ये तो है ही, इट इज अ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द मीडियन. इट्स प्रॉपर्टी इज इट डिवाइड्स द मीडियन इनटू 2:1 रेशियो. ये याद रखनी है, बातें भूल जाएंगी पेपर में. सो सेंट्रोइड की डेफिनेशन, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द मीडियन, इसकी प्रॉपर्टी, इट डिवाइड्स द मीडियन इनटू 2:1 रेशियो. हमने सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट निकालने हैं. आप लिखो, लेट जी बी द सेंट्रोइड ऑफ ट्रायंगल एबीसी. वी नो लेट एपी बी वन ऑफ द मीडियंस. एक मीडियन ले लो, जी को सेंट्रोइड मान लिया. वी नो जी, यानी कि जिसको हमने सेंट्रोइड लिया, डिवाइड्स एपी इन द रेशो 2:1. जी डिवाइड्स एपी इन द रेशो 2:1. मैं एपी को लिख लूं, मुझे जी चाहिए. ए पी जी 2:1. ए के कोऑर्डिनेट्स x1 y1. Can anyone tell me how to calculate the coordinates of P? Prabhpreet, P के coordinates कैसे find करेंगे? घर से चले, स्कूल में पहुंचे, 10th B में बैठे. मीडियन की डेफिनेशन को रिकॉल करो, वो भी ऐसी तीन क्वालिटीज रखती है.
स्टार्टिंग फ्रॉम डैश कहां से चलती है, कहां से चलती है, वर्टेक्स से चलती है, फॉल्स ऑन डैश ऑपोजिट साइड एंड मीट्स ऑपोजिट साइड एट मिड पॉइंट. तो अगर मैं पूछूं पी के कोऑर्डिनेट्स फाइंड करो, पी विल बी मिड पॉइंट ऑफ बी सी. सो यू राइट हेयर एज एपी इज मीडियन, एज एपी इज मीडियन. ये तीन चीजें याद रखना, स्टार्टिंग फ्रॉम वर्टेक्स, फॉल्स ऑन द ऑपोजिट साइड, मीटिंग द ऑपोजिट साइड एट इट्स मिड पॉइंट. हेयर एज एपी इज मीडियन, therefore P is midpoint of BC. So write the coordinates of B. This is x2 comma y2 and C x3 comma y3. चल फिर प्रकृत मेरे को midpoint formula लगा के P के coordinates बता के आएंगे. इधर B और C ये हैं, P इनका midpoint है. कैसे निकालेंगे P? मल्टीप्लाई, एक मिनट सिमरप्रीत, एक्स कोऑर्डिनेट का एडिशन डिवाइडेड बाय हाँ वाई कोऑर्डिनेट्स का एडिशन डिवाइडेड बाय टू. आप पता नहीं क्यों मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई तो सेक्शन फॉर्मूला में होता है. दिस इज द कोऑर्डिनेट ऑफ पी, लिखो यहाँ पे एक्स टू प्लस एक्स थ्री ओवर टू y2 plus y3 over 3. प्रॉपर्ली हमें फॉर्मूले नहीं याद हो रहे, हमने स्टैंडर्ड मैथ्स रखा हुआ है, हमें मिड पॉइंट का फॉर्मूला नहीं आ रहा. देख लो क्या आप करना है आपने. चलिए नाउ फाइंडिंग g यूजिंग विच फॉर्मूला, सेक्शन फॉर्मूला. g के कोऑर्डिनेट्स 2 into, थोड़ा नीचे लिखो, g के कोऑर्डिनेट 2 into x2 plus x3 over 2 plus 1 into x1 divided by 2 plus 1. This is the x coordinate in which the role of x coordinates is there. This multiply with the x coordinate of the opposite plus this multiply with the x coordinate of the opposite and denominator both are added. Right? Now centroid ka y coordinate maine comma lagaya hua hai. This into y coordinate of the opposite, that means 2 into y2 plus y3 over 2 plus, हाँ जी प्रप्रीत, 1 into क्या होगा, y1 into y1 and denominator 2 plus 1. अगर थोड़ा दिमाग पे जोर डालो तो सब समझ आता है. हम दिमाग पे जोर डालना ही नहीं चाहते, हमें लगता है कहीं दिमाग खत्म ना हो जाए, है ना. इसको थोड़ा सीक्वेंस में लिख लें, मतलब कि ऑर्डर में. सो यू विल बी गेटिंग G as x1 plus x2 plus x3 over 3, y1 plus y2 plus y3 over 3. This becomes the new formula which is known as centroid of the triangle. So if someone is asking you x1, y1, x2, y2, x3, y3 are the vertices of the triangle, what will be the coordinates of the centroid? Kya answer hoga aapka? सारे x को ऐड किया डिवाइडेड बाय 3, सारे y को ऐड किया डिवाइडेड बाय 3. अब पेपर में आपके पास आ सकता है, क्या बताती हूं, a के कोऑर्डिनेट्स हैं 2 3, b के कोऑर्डिनेट्स हैं 5 6 एंड c के कोऑर्डिनेट हैं 9 2. फाइंड द सेंट्रोइड ऑफ द ट्रायंगल. सजल, सारे x ऐड हुए, दैट इज 2 प्लस 5 प्लस 9 ओवर 3. सारे y's ऐड हुए, 3 प्लस 6 प्लस 2 ओवर 3, 16 बाय 3, 11 बाय 3. वन मार्क क्वेश्चन इज दिस, 11 ही आएगा, बैठ जाओ बेटे, लड़ लो, ठीक है. सो दीज आर द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द सेंट्रोइड. हाउ टू फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द सेंट्रोइड? All the x coordinates added divided by 3 and all the y coordinates added divided by 3. Saksham, ये मैंने बोला कि centroid ये. आप centroid और midpoint formula में difference बता सकते हो? ये centroid के coordinates हैं, midpoint formula आपको आता है, दोनों में थोड़ा सा difference होता है, बता सकते हो? नीचे 2 आएगा,
और ऊपर कुछ, ऊपर ऊपर सिर्फ दो ही कोऑर्डिनेट्स होते हैं। सेंट्रोइड में नीचे थ्री कोऑर्डिनेट्स, ऊपर जादू नहीं हो रहा सक्षम में है, ये फॉर्मूला है कि पहले कभी दो थ्री आ जाता है कभी चला जाता है, ठीक है ना। दिस इज फॉर्मूला इन मीडियन, एडिशन ऑफ टू डिवाइडेड बाय टू, एडिशन ऑफ टू वाई कोऑर्डिनेट्स डिवाइडेड बाय टू, बट इन सेंट्रोइड एडिशन ऑफ थ्री एक्स कोऑर्डिनेट डिवाइडेड बाय थ्री, एडिशन ऑफ थ्री वाई कोऑर्डिनेट्स डिवाइडेड बाय थ्री। सो द होल चैप्टर इज बेस्ड ऑन थ्री फॉर्मूलाज, वन सेक्शन, अनदर मीडियन मिड पॉइंट एंड थर्ड इज सेंट्रोइड। डिस्टेंस तो है ही, भूल ही गए, केशव रिक्की को याद है, देख लो केशव रिक्की फ्रॉम टेंथ बी इज टेलिंग कि डिस्टेंस फॉर्मूला भी है। शाबाश। चलिए लास्ट क्वेश्चन ऑफ द एक्सरसाइज। क्वेश्चन नंबर एट, ये भी आपने किया हुआ है पहले, एक्सरसाइजेस में था ऐसा क्वेश्चन। ए बी सी डी इज अ रेक्टेंगल with coordinates of A as -1, -1, B as -1, -4, C as -5, -4, and D as -5, -1, D as -5, -1. P, Q, R, S are the midpoints. P is the midpoint of AB, Q is the midpoint of BC, R is the midpoint of CD, and S is the midpoint of AD. P, Q, R, S, they are given to be the midpoints of the sides. P, Q, R, S, they are given to be the midpoints of the side. But the question is the quadrilateral P, Q, R, S square, rectangle, rhombus? Justify your answer with proper calculations. हमें P, Q, R, S के बारे में जज करना है, इनको जरा ज्वाइन कर दें। आपने नाइन्थ में इसका प्रूफ किया हुआ कि ये क्या होता है, चलो देखते हैं अभी क्या होता है। सो पी क्यू आर एस क्या होगा, इसको जानने के लिए हमें चलना पड़ेगा थोड़ा किसी और बात की तरफ। पी क्यू आर एस क्या होगा ये जानने के लिए हमें क्या चाहिए, कोऑर्डिनेट्स की बात बाद में है, हमें लाइंस उनके उसकी साइड्स की लेंथ चाहिए, क्योंकि किसी भी क्वाड्रिलेटरल को जज करने के लिए उसकी साइड्स पता होनी चाहिए। आई शुड नो पी क्यू, क्यू आर, आर एस एंड पी एस, ठीक है। पी क्यू कैसे फाइंड करेंगे, ए बी को छोड़ो, मुझे ये बताओ पी क्यू को फाइंड करने में कौन सा फॉर्मूला, मुझे पी से क्यू तक चलना है, मेरे को यहां से यहां तक चलना है, मैंने क्या किया डिस्टेंस कवर किया, तो पी से क्यू तक चलना है, पी क्यू फाइंड करना है, विच फॉर्मूला, डिस्टेंस फॉर्मूला। वी शुड नो द कोऑर्डिनेट्स ऑफ पी एंड क्यू ओनली देन डिस्टेंस फॉर्मूला। क्यू आर के लिए डिस्टेंस फॉर्मूला, आर के कोऑर्डिनेट चाहिए होंगे, यानी कि फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ पी क्यू आर एंड एस। नाउ पी इज मिड पॉइंट ऑफ ए -1, -1 एंड बी -1, -4। पी इसका मिड पॉइंट है, निकालें जरा पी का आंसर। एक्स कोऑर्डिनेट्स एडेड बाय टू, वाई कोऑर्डिनेट्स एडेड बाय टू, so p comes out to be -2/2, -1, and 3/2, p ke coordinates are. Let us find q. q is midpoint of v -1, 4, and c, 5, 4. q inka midpoint hai, so let us find q. Q के कोऑर्डिनेट अकॉर्डिंग टू मिड पॉइंट फॉर्मूला -1/5/2, 4/4/2, दिस इज 4/2, 8/2, सो दिस इज 2, 4। आर इज मिड पॉइंट ऑफ, आर इज मिड पॉइंट ऑफ सी 5, 4 एंड डी। कौन कह रहे हैं कि ये मिड पॉइंट हैं, कहां से पता चल रहा है, सेक्शन फॉर्मूला लगा है नहीं, पहले पता चल गया बेटे, क्वेश्चंस में दिया हुआ है, देखो ध्यान से, गिवन है हमें,
यही होता है, सोल्यूशन करने बैठ जाते हैं क्वेश्चन भूल ही जाता है क्या है। आज से 10 दिन पहले हुए अपने पहले किए हुए अपने फ्रेंड का मैसेज हमें याद रहता है कि मैंने उसको ये बोला था, उसने मुझे ये बोला था, और अभी हमने क्वेश्चन पढ़ा स्टेटमेंट भूल ही गई। मिड पॉइंट, आर इज मिड पॉइंट, सारे लिखते जा रहे हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है। पी इज मिड पॉइंट, क्यू इज मिड पॉइंट, कहां से पता चल रहा है ये मिड पॉइंट है? मैम बोल रहे हैं इसलिए है, है ना, गिवन है बेटे, क्वेश्चन को ध्यान में रखा करो। सो आर के कोऑर्डिनेट 5 + 5/2, 4 + -1। ए चैप्टर कौन सा चल रहा है? चैप्टर का नंबर क्या है? अब वो तो चीटिंग कर ली। हाँ फाइव कॉमा 3/2। किस क्लास में पढ़ते हो? अच्छा, मैंने कहा शायद भूल ही ना जाए बीच बीच में। जो घर बैठे हैं उनको पता है कि कोई स्कूल भी होता था कभी कि नहीं, भूल चुके हो? एस रह गया, एस इज मिड पॉइंट ऑफ ए -1 -1 एंड डी 5 -1। सो एस के कोऑर्डिनेट्स -1 + 5/2, -1 + -1/2 comes out to be 2, -1. So here we have find out, we have arranged the coordinates of P, Q, R, S using midpoint formula. हाँ जी बेटे, फिर मुझे बोर्ड तो आप, you can stand and see, इससे भी क्यों नहीं दिखता खड़े होके? Come here, come to the first bench. I speak, you catch, I get away, you match. Okay. चलिए, so PQRS के coordinates आ गए, time is almost over. Let me tell you how to conclude the solution. हमें judge करना है कि PQRS कैसा quadrilateral है. Find PQ using distance formula. आता है ना distance formula? X coordinate के difference का square plus Y coordinate के difference का square under the root. PQ find करोगे, QR find करोगे, RS find करोगे, PS find करोगे. मान लो सारी sides equal आ गई, तो क्या बनेगा वो? अच्छा जी, square भी बन सकता है, rhombus भी बन सकता है. क्या find करेंगे? Diagonals. अगर diagonals equal आ गए, then square. अगर diagonals equal नहीं आए तो? प्रपरीत आंसर देना चाहती है पर मुंह में आवाज आ जाती है, क्योंकि कुछ, क्योंकि 15 बच्चे कुछ और बोल रहे होते हैं, उसका अलग आंसर होता है, इसलिए चुप कर जाती है. ठीक है, सो प्लीज फाइंड द साइड्स, एंड इफ द साइड्स आर इक्वल डोंट से इट इज स्क्वायर, ओनली द डायगोनल्स विल टेल यू वेदर इट इज अ स्क्वायर और अ रोम्बस. 3 क्वेश्चंस आर लेफ्ट व्हिच आर आई थिंक ग्राफिकल क्वेश्चंस व्हिच वी हैव लेफ्ट फ्रॉम द प्रीवियस एक्सरसाइजेस. That we will do tomorrow. Tomorrow is Saturday. Again the class is there. ठीक है ना, कल करेंगे वो 3 क्वेश्चन और उसके बाद नया चैप्टर. ये दो